तो स्वागत करता हूँ आप लोगों का फिर से मेरे चैनल पे। आशा करता हूँ मैं जो भी वीडियो डालता हूँ वो आप शुरू शुरू से लेकर अंत तक देखते होंगे। आज हम एक ऐसे मुद्दे पे बात करेंगे जिसके बारे में हमें बात करना चाहिए, हमें सवाल करना चाहिए क्योंकि ज़हन में बहुत सारे सवाल आते हैं। आज हम बात करेंगे दिल्ली में हुए कार ब्लास्ट के बारे में। दोस्तों, दिल्ली में हुए कार ब्लास्ट ने ना सिर्फ सुरक्षा एजेंसियों की नींद उड़ाई बल्कि देश की राजनीति को भी हिलाकर रख दिया है। इस घटना ने एक बार फिर से सवाल उठाया, क्या हमारी राजधानी सुरक्षित है? क्या राजनीति नेतृत्व इस खतरे को सही दिशा में संभाल रही है? क्योंकि देश की राजधानी पे हमला होना सीधा सरकार की सुरक्षा नीतियों पर सवाल खड़ा करता है। क्या खुफिया तंत्र फेल है? क्या हम आतंकवाद के नए दौर की ओर आगे बढ़ रहे हैं? क- तमाम सवाल जो है वो जहन में आते हैं। सत्ता पर अब ये दबाव बनता है कि वो अपने जो सुरक्षा नीतियाँ है, वो जो अपने एजेंसीज है, जो इनपुट उनको मिलते हैं, वो अब सुनिश्चित करे कि उनकी जो सुरक्षा नीतियाँ है वो कितनी मजबूत है। दोस्तों, दिल्ली में हुए इस ब्लास्ट में ना सिर्फ ना सिर्फ एक हादसा है, वो भारत की राजनीति और नेतृत्व की कड़ी परीक्षा है। राजधानी में इतने बड़े ब्लास्ट होना सवाल पैदा करता है कि देश की और भी हिस्से कितने सुरक्षित हैं। माना जाता है दिल्ली बहुत सुरक्षित जो है, उनमें कई सारे सीसीटीवी कैमरा है। अगर इतने सुरक्षित अ, जगह पे किसी साजिश को अंजाम दिया जाता है, तो सवाल करना जाहिर है कि क्या हम सेफ है, क्या हम सुरक्षित है? सरकार इस बारे में क्या सोचती है? क्या आप लोगों की राय है? आप इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं। और क्या आप सोचते हैं, आप क्या ये कार ब्लास्ट ही है, जो कोइंसिडेंटली कार ब्लास्ट हो गया? अगर कार ब्लास्ट है तो 300 मीटर दूर जाके लोगों के जो शरीर के अंग है वो गिरना डाउट बना देता है दिमाग में कि आखिर ऐसा होना नहीं चाहिए था। तो ये साजिश है या सिर्फ एक घटना है? और क्या आप इस बारे में सोचते हैं? आप ज़रूर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मेरा नाम है आशीष। आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा। चैनल बहुत नया है, आप लोगों का सपोर्ट और प्यार का बहुत ज़रूरत है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।